हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल ब्लॉसम किड्स। आज का मेरा वीडियो है फार्म एनिमल्स। फार्म एनिमल्स क्या होते हैं? फार्म एनिमल्स डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स ही होते हैं जो फार्म में रहते हैं और जिन्हें हम बेच के या फिर जिनके गुड्स हम बेच के पैसे अर्न करते हैं, मनी अर्न करते हैं और वो हमारे अर्निंग के सोर्स होते हैं। इसको फार्म एनिमल्स बोलते हैं। दिस इज cow, गाय। Cow gives us milk, दूध। This is goat, बकरी। Goat gives us milk and meat. बकरी हमें दूध और मांस देती है। This is hen, मुर्गी। Hen gives us eggs and chicken. मुर्गी हमें अंडे और मांस देती है। This is pig, सुअर। Pig gives us pork, मांस। This is duck, बतख। Duck gives us eggs, अंडे। This is honey bee, मधुमक्खी। Honey bee gives us honey, शहद। This is horse, घोड़ा। We use it for transportation as horse cart. हम इसे पैसेंजर्स को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने के लिए यूज़ करते हैं। This is donkey, गधा। We use it for carrying our goods from one place to another place. हम इसे अपने सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए उपयोग करते हैं। This is camel, ऊंट। It is also called a ship of desert. इसे रेगिस्तान का जहाज भी बोला जाता है। We use it for camel riding. हम इसे सवारी के लिए यूज़ करते हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।